अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, एक नई वीडियो के साथ मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद आमर। आप देख रहे हैं सी सेलेक्ट कि ये हम आज बूफर रिपेयर कर रहे हैं। ये मिनी स्पीकर होते हैं, अमूमन एलसीडी पे या मोबाइल पे लोग इस्तेमाल करने के लिए या कंप्यूटर पे इस्तेमाल करने के लिए लोग लगाते हैं। ठीक है, तो ये हमारे पास रिपेयर होने के लिए आए थे, तो इसके अंदर जो फॉल्ट था मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। इसका जो मेन फॉल्ट बना वो ये था कि इसका जो वोल्ट तो इसके आ रहे थे, लेकिन जो है ना इसकी आवाज़ जो है ना वो नहीं आ रही थी। स्पीकर इसके हमने चेक किए, बिल्कुल ओके थे। तो इसके फॉल्ट आने की जो मेन वजह थी वो ये थी कि इसके अंदर ये आप देख सकते हैं जो दो वायर थी स्पीकर की, ठीक है, वो आपस में जो है ना मिली हुई थी, जिसकी वजह से जो इसका मेन आईसी है वो जल चुका था। ठीक है, ये आप देख सकते हैं बहुत ही लंबी तारें थी जो आपस में ना अटैच हुई थी। तो फिर हमने इसका मेन आईसी वो रिप्लेस किया। इसका जो ओल्ड आईसी है वो मैं आपको दिखाता हूँ। ये इसका ओल्ड आईसी है, ठीक है। ये 8403 आईसी होता है, जो 5 वोल्ट के कोई भी एम्पलीफायर हो उसमें लगाने के लिए बाज़ार से इजी आपको मिल जाएगा। आप लगा के इसको रिप्लेस कर सकते हैं और आपका ऑडियो आउटपुट जो है वो अच्छे से आएगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलते हैं अगली वीडियो में, अब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।